भूखा किसान बर्गर खा रहा है और कबूतर परेशान होकर घर से उड़ जाता है। कबूतर ट्रेन में बैठा है, बैग रखा है जिससे टिक टिक की आवाज आ रही है। यात्री डरे हुए दिख रहे हैं। बम को डायरेक्ट नहीं दिखाएंगे, बल्कि बैग से हल्की लाल रोशनी या टिक टिक इफेक्ट डालेंगे। कबूतर बहादुरी से बैग उठाकर उड़ता है और आसमान में ले जाता है। घायल अवस्था में है, लेकिन लोग और बच्चे उसकी तरफ सम्मान और कृतज्ञता से देख रहे हैं। कहानी खत्म। सब्सक्राइब, लाइक।